नई वीडियो के साथ। और इसी के साथ प्लीज सब्सक्राइब कर देना चैनल को भी, और कमेंट लाइक शेयर को भी दबा देना, और बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि आज हम खेलने वाले गैंगस्टर वेगास। तो चलो चलते हैं और खेलते हैं गैंगस्टर 4 वर्ल्ड ऑफ क्राइम। मेरी से आजा ना तो सही है सुनने की है सच्ची तुम से प्यार की करे मेरी गलती सॉरी मैंने गाया तुम क्यों सुनी किसकी मर्जी जो थे पहले अब तो आए जा हम खुले जाए जा अब तो आए जा हम खुले जाए जा अब तो आए जा हम खुले जाए जा अब तो आए जा हम खुले जाए जा। पीछे से हमारी कार खड़ी है और हम जाएंगे और भाई बच जाएंगे। देखो आने जाने वाले सारे साथ खड़े हैं, कभी ना कभी मैंने भी तो ऐसे वैसे ख्वाब देखे हैं कि हम तो आस पास सांस थमे और रात साथ बात करे क्यों ना रह लो ना। अब तो आए जा हम खुले जाए जा अब तो आए जा हम खुले जाए जा अब तो आए जा हम खुले जाए जा अब तो आए जा हम खुले जाए जा। और ये हो गया यहाँ पर पुलिस वाले, हमें भागना होगा जल्दी से जल्दी। ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई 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 बचा लो। बस हम निकल गए, बस हम पहुंचने वाले हैं। ओ नहीं यार Cross all the ones in the it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Why can't you just like me? Why did we? I'm inside my own world, don't make believe. Kids screaming in your cradles, no Fridays. Somebody says scared of days. Somebody says
इसमें देखना भी लड़की बैठी हुई दिखेगी, लेकिन ये इस गेम के अंदर नई गाड़ी आई है। ओ बच गए। यार कल छोड़ दिया यार, आज क्या कौन से मुल्क में फोन उठा के लाया हूं। अरे यार ये हो गया। अबे यार पीछे उठो। हमरे से आ जाओ ना तो सही ऐसी मन के है सच्ची तुम हो सितारों की परे हुई गलती सारे होने गाया तुम क्यों सुनी किसकी मर्जी जो थे। मुझे बताओ भाई यार ये क्या कर रहे हैं यार मेरे साथ। अब तो बिल्कुल ब्लॉक कर दिया हमको ले जाए यार। अब तो आए जा हमको ले जाए जा अब तो आए जा हमको ले जाए जा अबे यार ये क्या हो रहा है यार आज। हमको ले जाए जा अगर मैं ये गाड़ी छोड़ जल्दी प्लीज भगवान बस बार निकल जा, भगवान प्लीज निकल जा निकल जा निकल जा निकल जा भगवान जी प्लीज। अबे यार क्यों पंगे ले रहा है, मैं तो सारा मार दूंगा इन्हें। इसको देख ऐसा आ बेटा आ बैंड से मारूंगा। देखो आने जाने वाले सारे साथ खड़े हैं, कभी ना कभी मैंने भी तो ऐसे वैसे ख्वाब देखे हैं कि हम सांस सांस में और रात साथ बात करे क्यों ना रह लो ना। अब तो आए जा हमको ले जाए जा अब तो आए जा संभावना है ले जाए जा सबसे ज्यादा गाड़ी बिकती है तो अरे यार वो ट्रॉन लेने चल रहा है। कौन सी मेरे को मारने अबे यार मैं मोड़ नहीं पाऊंगा। यार ये क्या सीन है। एक गाड़ी और देखते हैं कौन सी गाड़ी है और कौन सी नहीं। तो अबे सावन की गाड़ी नहीं तो चलो जाते हैं बस हमारे पीछे यहाँ से गाड़ी लगना बंद चुपचाप बस 5 मिनट अगर रुकना होगा वापस हमें अपने गाड़ी भी नहीं ओके बस यहाँ पर मैं गाड़ी बेचता हूँ। अभी तो 50,000 की बिक रही है, 70 की बिकती थी पहले तो। चलो 107 तो ही चुके। तो अब मैं सोच रहा हूँ जो अपनी गाड़ी लेके आता हूँ और सबको यहाँ मजा चखाता हूँ। बस ये वीडियो यहाँ एंड होती है और प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना यार। प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब बेल आइकन दोनों दबाना, कमेंट भी दबा करना और लाइक शेयर सब करना, क्योंकि मेरे साथ भी सब्सक्राइबर्स 14 सब्सक्राइबर है। मैं कम से कम चाहता हूँ 70-75 तो कम से कम हो ही जाए, ठीक है। और सॉरी फॉर दैट कि मैं अच्छी रीडिंग करता नहीं हूँ, लेकिन अब अच्छी रीडिंग करूँगा क्योंकि मेरी लड़का रहती है।